जब हम लोग देखते थे कि कोई बच्चा पीठ पे बस्ता लेके जा रहा है ट्यूशन पढ़ने, हम लोग वहाँ पे वेल्डिंग सीख रहे हैं, बहुत खराब लगता है। आप वेल्डिंग मारिएगा, क्लास का कोई बच्चा जाएगा, कोई लड़की जाएगी तो आपको मुंह छुपाना पड़ेगा, खराब लगता है वो दिन। बस्ता उठाने की जिम्मेदारी उम्र में ना, घर की जिम्मेदारी आ जाती है, बहुत खराब लगता है। तो हमको पढ़ाना था वैसे लोगों को, इसलिए हमने कहा नहीं हम नहीं छोड़ेंगे, तो हम वहाँ पढ़ाना चालू किए। तो मेरे भी लड़ाई भी इसी बात की थी कि भाई आप क्यों मतलब फीस बढ़ा रहे हो, आप लिमिट में रखो जिसमें कोचिंग चल सके। ऐसे ऐसे हुआ, बहुत ऊपर नीचे तो होती ही रहते हैं। तो उस फीस में भी कई तो धमकी देने चले आते थे, कोई बंदूक लेके चला आता था, इसको ऐसे ही पढ़ाओ 200 रुपये यार, इसमें क्या कर रहे हैं। बंदूक लिया था मतलब? हाँ वहाँ चलता है था। हाँ, बंदूक ले आकर लगा दिया। एक दो बार तो हम कहें कि यार इससे ऐसे तो नहीं चलेगा, डांटे उटे, लड़ाई झगड़ा हुआ, ऑफिसों में बम लगा के उड़ा दिया।